वैसे तो सब बोलते हैं कि चाय हमें नहीं पीनी चाहिए, चाय के बहुत नुकसान होते हैं। लेकिन आज मैं आपके लिए जो चाय की रेसिपी लेके आई हूँ, उससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि कुछ न कुछ फ़ायदा ही होगा अगर आप ऐसे चाय बनाते हैं। तो ये देखिए 1 कप चाय के लिए मैंने 1 कप से थोड़ा कम पानी लिया है और साथ ही मैंने लिया है तेज पत्ता। तेज पत्ते में इतने सारे गुण होते हैं कि मैं बता नहीं सकती। तेज पत्ता अगर कोई इन्फेक्शन है बॉडी में वो हटा देता है, मोटापा होता है उसको कम करता है, एंटीऑक्सीडेंट तत्व तो इसमें पाए जाते हैं, कॉपर, कैल्शियम और आयरन भी इसमें पाया जाता है। डायबिटीज़ के जो पेशेंट होते हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है तेज पत्ते वाली चाय पीना, और शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है। तो 1 कप चाय के लिए आधा तेज पत्ता काफ़ी होता है। थोड़ी-सी मैं इसमें फ्लेवर के लिए सौंफ ऐड करूँगी। सौंफ हमारे शरीर में एसिड नहीं बनने देती और साथ ही गैस से भी छुटकारा दिलाती है, तो सौंफ आप ज़रूर डालिएगा। और अब मैंने इसमें 2 इलायची डाली है फ्लेवर के लिए। इलायची आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको इलायची पसंद नहीं है। और ये देखिए अब मैं इसमें थोड़ी-सी दालचीनी डाल रही हूँ। दालचीनी के तो हज़ारों फ़ायदे हैं, तो दालचीनी तो आप अपने डेली रूटीन में बना लीजिए, या दूध में डालिए, चाय में डालिए, सब्ज़ी में डालिए। इसमें पॉलीफेनोल्स एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाया जाता है, जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है, स्किन के लिए भी बहुत ही लाभकारी होती है। थोड़ी-सी मैं इसमें अदरक डाल रही हूँ। अदरक से हमें खाँसी, सर्दी, जुकाम सबके लिए ये बेनिफिशियल होता है, तो विंटर में आप इसे ज़रूर डालिएगा। चाय पत्ती मैं अपने हिसाब से डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डाल दीजिए। और मैंने इसमें 2 चम्मच धागा मिश्री जो होती है उसका पाउडर डाला है। धागा मिश्री ठंडी होती है, तो आप धागा मिश्री की चाय पीजिए, या फिर गुड़ की, जो गुड़ आप लास्ट में डालिएगा। और 5 मिनट तक मैंने इसे अच्छे से उबाला है। अब मैं इसमें आधा कप दूध डालूँगी। दूध की मात्रा आप कम ही रखिए। बिल्कुल प्योर दूध में अगर आप चाय बनाएँगे तो वो अंदर में एसिड बना देती है, तो दूध की मात्रा थोड़ी कम ही रखिए। और ये देखिए इसे अच्छे से मैं उबालूँगी। गैस का फ्लेम लो करके इसे अच्छे से 2 से 3 मिनट तक अच्छे से उबलने दूँगी। ये देखिए चाय हमारी रेडी हो चुकी है, और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। चाय हमारी अच्छे से उबल चुकी है, और ये देखिए अब हम इसे सर्व करते हैं। मैंने 1 कप ले लिया है और इसे देखिए हम गरमा-गर्म सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी एंड मज़ेदार, मसालेदार हमारी चाय बनकर रेडी हो चुकी है। अब सर्दियों में इसे डेली रूटीन में पीजिए, या हफ्ते में 4 दिन तो ज़रूर पीजिए तेज पत्ते वाली चाय। ये नॉर्मल चाय से शरीर में होने वाले नुकसान से आपको बचाएगी। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।